कहते हैं दिल तो पागल है, लेकिन नीट में ये पागलपन 5 मार्क्स दिलवा देता है। कार्डियक साइकिल समझ नहीं आता ना? सुनो, तुम्हारा दिल क्रश को देखकर धक धक नहीं करता, वो एक्चुअली लब डब करता है। ये एक पंप है, कोई गिटार नहीं। पहली आवाज लब ये तब आती है जब वेंट्रिकल्स गुस्से में कॉन्ट्रैक्ट करते हैं और ट्रिकर्स एंड बायोकस्पिड इन्हीं वेल्व से दरवाजा जोर से बंद करते हैं ताकि खून वापस न भागे। दूसरी आवाज है डब, जब वेंट्रिकल्स रिलैक्स करती है और सेमी ल्यूनर वेल्व बेंड होते हैं, मतलब ब्लड भेज दिया, अब गेट क्लोज। और ये ड्रामा 0.8 सेकेंड में खत्म। इतनी जल्दी तुम्हारा ब्रेकअप भी नहीं हुआ भाई। सबसे इम्पोर्टेंट बात, 0.8 सेकेंड से 0.4 सेकेंड के लिए दिल के चारों चैम्बर्स चिल करते हैं। ज्वाइंट डायस्टोल, दिल रेस्ट रहता है। तुम कब लोगे? जाओ पढ़ो। पूरी साइकोलॉजी हंसते हंसते याद करनी है तो कादिर सिद्दीकी को अभी सब्सक्राइब कर लो, वरना एग्जाम में दिल सच में बैठ जाएगा।